السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين قابل صدق کریم سامعین گرامی اللہ رب العزت نے جتنی بھی عبادات اپنے بندوں کے لیے مشروع قرار دی ہیں ان میں سے ہر عبادت کے اندر کوئی نہ کوئی حکمت کوئی نہ کوئی مصلحت ضرور مخفی اور پوشیدہ رکھی ہے کئی عبادات کی حکمتیں انسانیت کے لیے عیاں کر دی گئی ہیں واضح کر دی گئی ہیں اور بعض عبادات کی حکمتیں اور مصلحتیں پوشیدہ رکھی گئی ہیں مخفی رکھی گئی ہیں اس کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہے کہ ان کے اندر کوئی حکمت کوئی جامعیت نہیں پائی جاتی بلکہ یقیناً ان کے اندر بھی کوئی نہ کوئی حکمت اور مصلحت ضرور ہے قربانی اللہ تعالیٰ کے لیے کی جانے والی عبادات صدقہ و خیرات میں سے ایک بڑی عظیم اللہ کی عبادت کا نام ہے اس کی بھی بہت ساری حکمتیں ہیں جو ہم جیسے ناقص عقل اور کم علم کے لوگ اپنے علم کی بساط پہ اس کو واضح کرتے ہیں قربانی کی ایک حکمت یہ ہے کہ قربانی کرنے سے تقرب الہی کا حصول ہوتا ہے اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے انسان اللہ کا مقرب اور خاص بندہ بن جاتا ہے فرمایا کہ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین میری نماز میری قربانی میری زندگی میری موت لمحہ لمحہ ہر چیز اللہ کی رضا کے لیے قربانی کی دوسری حکمت کہ یہ چونکہ سنت ابراہیمی ہے تو اس سنت ابراہیمی پہ عمل پیرا ہونے کا ایک بہت اہم ترین ذریعہ ہے اور قیامت تک اللہ تعالیٰ نے سنت ابراہیمی کو زندہ رکھنا ہے اس لیے اس کو تا قیامت انسانیت کے لیے جائز اور مشروع قرار دیا گیا ہے
تیسرے اس کی حکمت جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ قربانی کے ذریعے سے انسان اپنی آل اولاد پر کشادگی کرتا ہے, ان پہ مال خرچ کرتا ہے, گوشت ان کے لیے مہیا کرتا ہے, تو یہ مال کی کشادگی کا بھی سبب ہے. چوتھی حکمت یہ ہے کہ غرباء, مساکین, فقراء, یتاما, ان کے ساتھ ہمدردی کا بڑا بہترین طریقہ کار ہے کہ جب ایک صاحب استطاعت قربانی کرتا ہے تو وہ اپنی کی گئی قربانی میں سے کچھ گوشت غرباء میں دیتا ہے, ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار ہوتا ہے, اور مشکل کے وقت میں ان کو بھی خوشی منانے کا موقع فراہم کیا جاتا ہے. اور پانچویں اس کی حکمت کہ جب ہم قربانی کریں تو اس کے بعد اللہ کا شکر ادا کرنے والے اللہ کے بندے بن جائیں, کیونکہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہی درس دیا ہے کہ فَقُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. یہ اتنے اتنے قوی اور طاقتور جانور ہم نے تمہارے تابع کر دیے, ان کو تم ان پہ سواریاں بھی کرتے ہو اور ان سے زیب و زینت کا اظہار بھی ہوتا ہے, اور جب ان کو ذبح کر کے قربان کر کے اللہ کے لیے اس کو تقسیم کیا جاتا ہے, خود بھی کھایا جاتا ہے, غرباء میں بانٹا جاتا ہے, تو ان تمام چیزوں کے بعد حق یہ بنتا ہے کہ وہ بندہ مسلمان اللہ کا شکر گزار بندہ بن جائے کہ جس نے اس کو یہ تمام نعمتوں سے مالا مال کیا. قربانی صاحب استطاعت پر فرض ہے, جس کے پاس مالی طور پہ استطاعت ہے اس پر قربانی کا کرنا فرض ہے. کئی لوگ یہاں پہ استطاعت سے مراد یہ لیتے ہیں کہ جو صاحب نصاب ہے, جس پر زکوٰۃ کی فرضیت ہوتی ہے اس پر قربانی لازم آتی ہے. ایسی بات نہیں ہے. اگر ایک آدمی پر زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی, وہ صاحب مال نہیں ہے, صاحب استطاعت نہیں ہے کہ اس پہ زکوٰۃ کی فرضیت ہو, لیکن اس کے پاس اتنا مال ہے کہ وہ قربانی خرید سکتا ہے, تو اس پر قربانی کرنا فرض ہے اور واجب ہے. اور اس کی دلیل کے لیے پہلی دلیل قرآن مجید کی آیت ہے, فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ, اللہ کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی کریں. عربی کا ایک اصول ہے اور عربی کا ایک قاعدہ ہے, الامر للوجوب, جب کسی بھی جگہ پہ شریعت کی طرف سے امر کا صیغہ آ جائے, حکم دیا جائے, تو وہ امر کا صیغہ جو ہے وہ اس چیز کے واجب ہونے پہ دلالت کرتا ہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے امر کا صیغہ استعمال کیا ہے, ون ہر, قربانی کیجئے, تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ قربانی کرنا صاحب استطاعت پر واجب ہے اور فرض ہے. اور دوسری دلیل سنن ابن ماجہ میں 3123 نمبر روایت ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے, من کان لہ سعۃ ولم یضحی, جس آدمی کو اللہ نے مال کی وسعت دی ہے, مال کی فراوانی ہے, لیکن اس کے باوجود وہ قربانی نہیں کرتا, فلا یقربن مصلانا, تو ایسے بد نصیب کو چاہیے کہ پھر وہ ہماری عیدگاہ اور ہماری عبادت گاہ کے قریب بھی نہ پھٹکے. یعنی ایسے آدمی کو شریعت نے انتہائی ناپسند خیال کیا ہے. تیسری اس کی دلیل جناب جندب بن سفیان البجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, یہ صحیح بخاری کے اندر 5500 اور صحیح مسلم میں 1960 نمبر روایت ہے, بیان کرتے ہیں کہ ہم نے ایک موقع پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ عید کی اور قربانیاں بھی کی. جب ہم نماز عید ادا کر کے واپس آ رہے تھے, راستے میں ہمیں پتہ چلا کہ کئی لوگوں نے نماز عید ادا کرنے سے پہلے ہی جانوروں کو ذبح کر دیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ من ذبح قبل الصلاۃ فلیذبح مکانہا اخرى, جن جن لوگوں نے نماز عید کی ادائیگی سے پہلے ہی جانور ذبح کر دیے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ ان جانوروں کی جگہ پہ کوئی اور جانور دوبارہ سے ذبح کریں. ومن کان لم یذبح,
और जिस आदमी ने नमाज ईद से पहले अभी तक जानवर ज़िबा नहीं किया उसको चाहिए कि नमाज ईद अदा करने के बाद फलियज़बह अला इस्मिल्लाह अल्लाह का नाम लेके नमाज ईद के बाद जानवर को ज़िबा करे। तो इन रिवायात से और कुरानी आयत से पता चलता है कि कुर्बानी करना साहब इस्तेतात पे फ़र्ज है और वाजिब करार दी गई है। कुर्बानी करने वाले के लिए भी कई शरायत हैं, जैसे कुर्बानी के अंदर शरायत हैं कि जो जानवर हमने अल्लाह के लिए कुर्बान करना है उसके अंदर ये शरायत होनी चाहिए। ऐसे ही कुछ शरायत हैं जो कुर्बानी करने वाले के अंदर भी पाई जानी चाहिए। जो मुसलमान कुर्बानी करना चाहता है उसके अंदर वो शरायत और वो खसूसियात और वो सिफात का पाया जाना बदरजा यतम ज़रूरी है। सबसे पहली शर्त ये है कि वो मुसलमान सहीहुल अकीदा होना चाहिए, मुशरिक और बिदती नहीं होना चाहिए, कामिल तौहीद परस्त होना चाहिए, मुवहिद होना चाहिए। क्योंकि मुशरिक और बिदती आदमी की अल्लाह ताला इबादत को कबूल नहीं करते जब तक वो अपनी बिदत से तौबा नहीं कर लेता, और जब तक मुशरिक आदमी शिरक को छोड़ के तौबा तायब होके अल्लाह का बरगुजीदा और मुवहिद बंदा नहीं बन जाता तब तक अल्लाह ताला मुशरिक और बिदती आदमी की किसी इबादत को कबूल नहीं फरमाते। तो पहली शर्त उस मुसलमान में सहीहुल अकीदे का होना है। दूसरी शर्त यह है कि कुर्बानी करने वाले ने ज़िलहिज्जा का चांद नजर आने से कुर्बानी करने के बाद तक अपने बाल, अपने नाखून और अपने जिस्म का कोई चमड़ा भी काटा ना हो। जैसा कि रिवायात बयान की जा चुकी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब तुम में से कोई आदमी ज़िलहिज्जा का चांद देख ले और वो कुर्बानी करने का इरादा रखता है उसको चाहिए कि अपने नाखून, अपने बाल और अपनी जिल्द का कोई भी चमड़ा उसको उखाड़ने से, काटने से रुक जाए। तीसरी शर्त कि कुर्बानी का जानवर कैसा होना चाहिए, इसके बारे में पहली सबसे शर्त यह है कि जानवर बहीमतुल अनआम में से होना चाहिए, यानी जिन जानवरों की कैद अल्लाह ताला ने लगाई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में बहुत सारे जानवर पाए जाते थे और बहुत सारे हलाल जानवर पाए जाते थे जिनका दूध भी इस्तेमाल किया जाता था, जिनका गोश्त भी आम रूटीन में खाया जाता था। लेकिन इस्लाम ने, कुरान ने कुर्बानी करने के लिए सिर्फ बहीमतुल अनआम की कैद लगाई है। चार जानवर हैं जिनको बतौर कुर्बानी अल्लाह के लिए ज़िबा किया जा सकता है। उन चार जानवरों के नर मादा मिला के आठ जानवर बनते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरतुल हज में, वलिकुल उम्मतिन जअलना मनसकन लियज़कुरुस्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम। ये कुर्बानी हमने साबका उम्मतों के लिए भी जायज़ और मशरू करार दी थी और इस उम्मत के लिए भी हमने इसको मशरू करार दिया है। इसलिए जिसके पास इस्तेआत है वो अल्लाह के दिए हुए माल में से जानवर खरीदे और वो जानवर बहीमतुल अनआम में से होना चाहिए। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु बहीमतुल अनआम की तफसीर और तशरीह करते हुए बताते हैं कि इससे मुराद ऊंट, गाय, भेड़ और बकरी, ये चार जानवर, इनके नर और मादा आठ जानवर हैं जिनको आठवें पारे में सूरतुल अनआम में भी अल्लाह ताला ने बयान किया है। दूसरी शर्त जानवर के अंदर ये होनी चाहिए कि वो जानवर उस मखसूस उम्र को पहुंच रहा हो जो उम्र शरीयत ने कुर्बानी के लिए मुकर्रर कर रखी है। जनाबे जाबिर रज़ी अल्लाह ताला ने बयान करते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला तज़बहु इल्ला मुसन्नतन, ये जो बहीमतुल अनआम जानवर ज़िबा करने हैं इनमें से वो जानवर अल्लाह के लिए कुर्बान किया जाए जो मुसिन्ना जानवर हो, जो दो दांता जानवर हो, यानी कि जिस जानवर की उम्र दो साल हो या दो साल से ज़ायद हो उस जानवर को अल्लाह के लिए कुर्बान किया जाएगा। इल्ला यासुर अलैकुम, अगर ये दो दांता जानवर तलाश करना मुश्किल हो जाए, जानवर मिल ही नहीं रहा, फतज़बहु जज़अतन मिन अद्दअन, फिर फरमाया कि भेड़ की नस्ल में से एक साला
जो जिसको जजा कहा जाता है, उर्फे आमे जिसको खीरा कहा जाता है, वो जानवर अल्लाह के लिए कुर्बान किया जा सकता है। लेकिन तरजीह और मुकद्दम जिस चीज को करना है वो मुसिन्ना जानवर हो, दो दांता जानवर होना चाहिए। मुसिन्ना और जजा में फर्क यह है कि मुसिन्ना ऐसा जानवर जिसकी उम्र 2 साल हो या 2 साल से जायद हो, और दो दांता ऐसा जानवर जिसकी उम्र सिर्फ 1 साल हो, जिसका एक दांत अभी टूटा हुआ हो, तो उसको जजा कहा जाता है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी इसकी शर्त यह बयान की है, जनाबे अली रजी अल्लाह ताला ने बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 ऐब बयान किए हैं कि कुर्बानी के जानवर में वो बुनियादी तौर पे ऐब नहीं पाए जाने चाहिए। जनाबे अली फरमाते हैं कि अमरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम अन नस्तशरिफ अलऐन वलउज़ुन वअल्ला नुज़ही बिऔरा वला मुक़ाबलत वला मुदाबरत वला शरका वला खरका। मुस्नद अहमद में 1275 नंबर यह रिवायत है। फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया कि जब कुर्बानी के लिए जानवर मुंतखब करें, उसको खरीदने लगें, तो ये 5 चीजें अच्छी तरह चेक कर लेनी चाहिए कि जानवर कान कटा ना हो, उसका कान चीरा हुआ ना हो, कान के अंदर सुराख ना हो, या ऐसा जानवर जो काना हो और उसका कानापन वाजे हो, ऐसा जानवर भी नहीं होना चाहिए, और वाजे तौर पे लंगड़ा जानवर भी अल्लाह के लिए कुर्बान ना किया जाए, और जो वाजे तौर पे बीमार है उसकी बीमारी भी नुमाया है, ऐसा जानवर कुर्बान ना किया जाए, और जो लागर है, कमजोर है, और उसकी कमजोरी इस हद को पहुंच चुकी है कि उसकी हड्डियों में गूता और मुख बाकी नहीं रहा, तो ऐसे बूढ़े जानवर को भी अल्लाह के लिए कुर्बान ना किया जाए। दूसरी एक रिवायत सुन नबी दाऊद में जनाब बर्रा इब्न आज़िब बयान करते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही ऐब उसके अंदर भी बयान फरमाए कि ऐसे ऐब जिस जानवर में पाए जाए वो जानवर अल्लाह के लिए कुर्बान ना किया जाए। चौथी शर्त यह है कि वो जानवर इंसान की अपनी मलकियत में होना चाहिए, या तो खुद खरीदा हो या किसी ने खरीद के आपको हिबा किया है, तोहफा दिया है और आपको उसका मालिक बना दिया है, फिर आप वो जानवर अल्लाह के लिए कुर्बान कर सकते हैं। ये नहीं है कि मंडी में जाके गाड़ी में डाला, धोखा दही की, फ्रॉड करके जानवर भगा के ले आए, या रात को जब सारे सो गए, दोपहर के वक्त सारे सो गए, गली में कोई नहीं है, और जानवर की रस्सी खोली और अपने अंदर कमरे में ले गए, तो इस तरह का फ्रॉड के जरिए से, चोरी के जरिए से हासिल किया जानवर, उसको कुर्बान करना अल्लाह के लिए, ये अल्लाह ताला ऐसी कुर्बानी को कबूल नहीं फरमाएंगे। पांचवी शर्त यह है कि वो कुर्बानी उस वक्त मुअय्यन में की जाए जो कुर्बानी का वक्त शरीयत ने मुकर्रर किया है। नमाज ईद अदा करने के बाद से कुर्बानी का वक्त शुरू होता है, और उसके बाद 11, 12 और 13 ज़िलहिज्जा की असर तक ये अय्याम तशरीक हैं, और इससे पता चलता है कि कुर्बानी के अय्याम भी 4 हैं। एक 10 ज़िलहिज्जा का दिन है जो उसको यौमुन नहर कहा जाता है, और 3 दिन उसके बाद हैं जिसको अय्यामुत तशरीक कहा जाता है। 11, 12 और 13 ज़िलहिज्जा 4 दिनों के अंदर कुर्बानी करना जायज है। कुर्बानी के शुरका के बारे में कि कुर्बानी के जानवर में कितने लोग शिरकत कर सकते हैं और हिस्सेदार बन सकते हैं, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं, जामे तिर्मिजी में 1501 नंबर रिवायत है, कुन्ना मा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फी सफर फहदर अल अज़हा फश्तरकना फिल बकरति 7 व फिल बईर 10। फरमाते हैं कि हम एक सफर से वापस आ रहे थे, और सफर के दौरान ही हमें ईद का वक्त आ गया, ईद उल अज़हा का टाइम हो गया, तो हमने अल्लाह के लिए जो कुर्बानियां की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पे, गाय के अंदर हम 7 सहाबा शरीक हुए और ऊंट के अंदर हम 10 सहाबा शरीक हुए। अवामुन नास में से बाज़ साथियों को यह गलत फहमी में डाला जाता है कि जैसे गाय के अंदर 7 हिस्से हैं, ऊंट के अंदर भी 7 हिस्से। एक रिवायत इस हवाले से जरूर आती है कि सहाबा कहते हैं
कि हमने ऊंट के अंदर शराकत की और उसके अंदर भी हम 7 हिस्सों में तकसीम हुए। वो रिवायत बिल्कुल सही है, लेकिन वो रिवायत हज के मौके के बारे में है और ये रिवायत हज के अलावा आम हालात में। दोनों रिवायतें अपनी अपनी जगह पे सही हैं और दोनों रिवायात को मुहद्दिसीन ने तत्बीक ऐसे दी है कि जब हज के मौका पर जाएं और वहां पे कोई आदमी अपनी अलग कुर्बानी लेकर जिबा नहीं कर सकता और वो शराकत करना चाहता है तो वो गाय के अंदर 7 हिस्से ही डालेगा और ऊंट के अंदर भी 7 हिस्से ही डालेगा। लेकिन हज के अलावा आम हालात में, जैसे हम यहां पर अपने अपने मुल्क में, तो ऐसे मौकों में ऊंट के अंदर भी 10 हिस्से डाले जा सकते हैं और ये सही तरीन रिवायात हैं। कुर्बानी करने के आदाब भी शरीयत ने हमें बयान किए। सबसे पहला अदब यह है कि कुर्बानी का वक्त जो इब्तिदा है उसी वक्त ही कुर्बानी की जाए, नमाज ईद अदा करने के बाद कुर्बानी का सिलसिला शुरू किया जाए। ये नहीं है कि सुबह सवेरे करके हमने फिर ननियाल जाना है और ददियाल जाना है और ससुरालाबाद जाना है तो पहले पहले हम फारिग हो जाएं या मांगने वाले आ जाएंगे तो हमें गोश्त तकसीम करना पड़ेगा, लिहाजा सुबह सवेरे फिक्र अपनी उतारें और फारिग हो जाए, तो ये काम गलत है। नमाज ईद अदा करके उसके बाद जानवर को जिबा किया जाए, ये असल मसनून तरीका है। जिलहिज्जा 10 जिलहिज्जा जो जिसको योम नहर कहा जाता है, उस दिन कुर्बानी करना अफजल तरीन है। सबसे ज्यादा अजर 10 जिलहिज्जा को कुर्बानी करने का है और उसकी वजह यह भी है, एक तो वो कुर्बानी का सबसे पहला दिन है कि इंसान नेकी में सबकत ले जाने वालों में से होता है, और दूसरी वजह यह है कि 10 जिलहिज्जा अशरा जिलहिज्जा का आखिरी दिन है और अशरा जिलहिज्जा की फजीलतें जो है वो गुज़िश्ता जुम्मा के अंदर आप समाअत फरमा चुके हैं। बकिया याम के अंदर भी कुर्बानी की जा सकती है लेकिन अफजल तरीन 10 जिलहिज्जा को कुर्बानी करना है। तीसरी शर्त यह है कि कुर्बानी करते वक्त इंसान की नीयत यह होनी चाहिए कि मैं सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए कुर्बानी कर रहा हूं। जानवर खरीदने जाए, जानवर को घर में लाके पाले पोसे और जानवर को अल्लाह के लिए कुर्बान करें, हर हर लम्हे और हर हर मौके पे नियत यही रखें कि रजाए इलाही का हुसूल है। ये नहीं है कि मैं ऐसा जानवर लेके आऊं पूरे मोहल्ले के अंदर दाग बैठ जाए कि उस बंदे ने जो है वो सिर्फ बकरा बकरा 1,00,000 रुपए का खरीद के लाया है, उसने जो है फलां जानवर 2,00,000 का खरीद के लाया है सिर्फ माली दाग बिठाने के लिए, या मोबाइल से उसकी सेल्फियां लेके शो मारना और उसके स्टेटस लगाना और इसमें लोगों के अंदर फख्र करना, ये सारी चीजें इंसान को इखलास से दूर कर देती हैं। इसलिए अल्लाह ताला बंदे के अंदर इखलास देखना चाहते हैं। ये कुर्बानी का गोश्त और कुर्बानी का खून अल्लाह को नहीं चाहिए, अल्लाह ताला ने दिल में पैदा होने वाला इखलास और तकवा देखना है, किस बंदे के दिल में मेरा डर कितना है और इस बंदे के दिल में ईमान कितना है, वो अल्लाह ताला को मतलूब है। चौथे नंबर पे, जब जानवर जिबा करने लगे तो अपने औजार को, छुरी को पहले से ही अच्छी तरह तेज कर लिया जाए। जनाबी अब्दुल्लाह इब्न उमर बयान करते हैं, सुन्नी इब्न माजा में 3172 नंबर रिवायत, अमर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम बिहद शिफारी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने छुरी को तेज करने का हुक्म दिया। वह अंतु वारा अनिल बहाइम, और छुरी को या दीगर जो आजाद जिबा करने के हैं उनको जानवरों से छुपा के रखने का हुक्म है। वकाल इदा ज़बह अहदुकुम फलयुजहिज, और फरमाया कि जब तुम में से कोई आदमी जानवर जिबा करने लगे तो वो अल्लाह का नाम लेके और अच्छी तरह अपने औजार को तैयार करके तेज करके फिर जानवर को जिबा करे और जानवर को आराम पहुंचाए, उसको तकलीफ में ना डाले कि जानवर का आधा गला कटा है और अभी फिर से जाके वो छुरी तेज करने के लिए बेवकूफ बैठ गया है। औजार को पहले तेज करना है ताकि आखिर उसने अल्लाह के लिए जान देनी है, ये कोई मामूली तकलीफ नहीं है, जानवर के लिए बड़ी अजियत का मामला है। तो इस्लाम ने एक हुक्म दिया है कि फैजा ज़बहतुम फअहसिनु ज़िबह, जब तुम ज़िबा करो तो वो भी अहसन और अच्छे अंदाज में ज़िबा किया जाए। पांचवा अदब ज़िबा करने का यह है कि जानवर को जब ज़िबा किया जाए तो किबला रुख करके उस जानवर को ज़िबा किया जाए और लिटाया जाए। जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं,
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद के मौका पे दो मेंढे मोटे ताजे जिबा किए और आपने उनको किबला की जानिब लटा के फिर ऊपर से एक दुआ पढ़ी, तो इससे पता चलता है कि जानवर को जिबा करते वक्त किबला रुख करना ये लाजमी है और मुस्तहब है। छठा अदब यह है जानवर को लिटाने की कैफियत के हवाले से कि जानवर को लिटाना कैसे है। इसके बारे में शरीयत ने हमें यह तालीम दी है कि जानवर को बाएं पहलू पर लिटाया जाए और फिर अपना पांव उसकी गर्दन पर रखा जाए, उसके बाद बाएं हाथ से उसकी गर्दन को पकड़ लिया जाए और दाएं हाथ से तकबीर पढ़ते हुए अल्लाह का नाम लेते हुए छुरी फेर दी जाए। सही मुस्लिम में 1966 नंबर रिवाज जनाब अनस बिन मालिक बयान करते हैं, ज़हन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम बिकबशैनी अमलहैनी अकरनैनी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने दो मोटे ताजे मेंढे अल्लाह के लिए कुर्बान किए, ज़बहहुमा बियदी, अल्लाह के रसूल ने अपने दाएं हाथ से उनको ज़िबा किया, वसम्मा वकब्बर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर के अल्फाज पढ़े, وَوَضَعَ رِجْلَهُ عَلَى صِفَاحِهِمَا अल्लाह के रसूल ने अपने कदम मुबारक उनकी गर्दन पे रखा और फिर उनको ज़िबा किया। सातवां अदब यह है कि कुर्बानी अपने हाथ से की जाए, मज़बा खाने में जाके किसी मशीन वगैरह के जरिए से ज़िबा ना करवाई जाए। जनाब अनस ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी रिवायत को बयान करते हुए आखिर में फरमाते हैं कि जो आपने वो दो मेंढे ज़िबा किए, फ़ज़बहहुमा बियदिही, अल्लाह के रसूल ने वो दोनों मेंढे अपने हाथ से ज़िबा किए, किसी और चीज से ज़िबा नहीं किए। ज़िबा करने के बाद हमारे यहाँ कई बहुत ही सवा सियाने कसाई जो हैं वो ज़िबा करने के बाद गर्दन को मरोड़ के उसका मनका तोड़ने की कोशिश करते हैं और कई उन कसाबों को देखा देखी जब घर में खुद जानवर ज़िबा करते हैं तो छुरी की नोक उसके मगज़ के अंदर घुमाते हैं अच्छी तरह। ये दोनों काम करना जायज नहीं है क्योंकि ज़िबा करने का जो असल मकसद है कि जब उसकी शारख को काटा जाए तो उसमें से खून अच्छी तरह बह जाए, जब उसका मनका तोड़ दिया जाएगा या उसके अंदर छुरी घुमाई जाएगी तो उसका सारा खून जिस्म से सही मानों में खारिज नहीं होगा, उसका वो खून उसके जिस्म में रुक जाएगा। जो वो गोश्त आप खाएंगे तो वह आपके लिए बीमारी का सबब बन सकता है, इसलिए इन दो कामों से भी अपने आप को बचाना चाहिए। आठवां अदब, तमाम जानवरों को ज़िबा ही करना चाहिए और ज़िबा करने का तरीका हमारे यहाँ मारूफ है। कई लोग ऊँट को भी ज़िबा ही कर देते हैं, कई लोग बिठा के उसको अच्छी तरह बांध के 15-10 लोगों ने पकड़ा होता है और उसको छुरी फेर रहे होते हैं। तमाम जानवरों को ज़िबा करना है और ऊँट को नहर करना है। ज़िबा करने में और नहर करने में फ़र्क है। ज़ियाद बिन जुबैर बयान करते हैं सही बुखारी में 1627 नंबर रिवायत, रअयतु इब्न उमर अता अला रजुल कद अनाख बदनतहु यनहरुहा, जनाब अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आते हैं, देखा कि एक आदमी ने अपने ऊंट को बिठाया हुआ है और बिठा के उसको नहर करने की कोशिश कर रहा है। قال بعثها قياما مقيدة سنة محمد صلى الله عليه وآله وسلم, جناب عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی نے جب یہ عمل دیکھا فرمایا کہ اس کو بٹھا کے نہر نہ کرو, اسے کھڑا کرو اور اس کا بایاں گھٹنا اچھی طرح باندھ لیا جائے, اونٹ کا جو اگلا بایاں گھٹنا ہے وہ باندھ دیا جائے اور پھر اس کو کھڑا کر کے اس کی شارگ پہ نیزہ یا چھری یا خنجر مارا جائے, اس کو کھڑا کر کے نہر کیا جائے۔ नौवां अदब, अगर औरत उसका कोई वाली वारस नहीं है, घर में कोई ऐसा मर्द मौजूद नहीं है जो कुर्बानी कर सके, औरत अगर उसमें हौसला है तो वो अपने हाथ से जानवर ज़िबा कर सकती है। नाफे से रिवायत है कि उन्होंने काब बिन मालिक के बेटे को सुना कि वो जनाब अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बता रहे थे कि उनके वालिद मोहतरम ने उनको बताया कि उनकी एक गुलाम और एक लौंडी थी जो उनके लिए सला पहाड़ी के करीब जाके बकरियां और जानवर चराया करती थी। एक दिन ऐसा हुआ कि जानवर चराते चराते एक बकरी बीमार पड़ी और ज़ाहरी हालात से महसूस यह किया गया कि बकरी मर ना जाए, तो वो लौंडी ने दो पत्थरों को पकड़ा और एक पत्थर पे उसको लिटा के दूसरे पत्थर से बकरी को ज़िबा कर दिया।
जब जिबा की गई बकरी को वापिस घर में लेकर आई तो सहाबी रसूल ने खुद भी और घर वालों को भी उसका गोश्त खाने से मना कर दिया। फरमाया कि तब तक इसका गोश्त ना खाया जाए जब तक ये मैं मामला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पेश ना कर दूं। हत्ता आत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फअसअलहु, हत्ता कि वो अल्लाह के नबी के पास आए और उन्होंने आके आपके सामने वो मसला बयान किया। फअमर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिअक्लिहा, अल्लाह के नबी ने वो गोश्त खाने का हुक्म दे दिया। तो इससे पता चलता है कि अगर औरत अपने खास से खुद जानवर जिबा करते, खुद जानवर जिबा कर ले तो वो जबीहा हलाल है, जायज है, उसमें कोई इश्काल नहीं है। आगे है कुर्बानी की खालों का मसला। तो कसाब को कुर्बानी के जानवर में से कोई भी चीज ना गोश्त ना खाल बतौर उजरत ना दी जाए। सैयदना अली रजी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं, सही बुखारी में 1717 नंबर यह रिवायत है, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अमरहु अन यकूम अला बुदनिही व अन यक्सिम बुदनहु कुल्लहा लुहूमहा व जुलूदहा व जिलालहा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने जब जानवर खुद कुर्बान किए, जिबा किए, दीगर सहाबा ने भी जिबा किए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने उसका गोश्त भी गुराबा में तकसीम कर दिया, उसकी खालें भी गुराबा में तकसीम कर दी, हत्ता कि उसकी झोले वगैरह जो है वो भी अल्लाह के नबी ने गुरबा के अंदर तकसीम कर दी। वला युअती फी जिजारतिहा शैअन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उजरत के तौर पे कोई भी चीज कसाब को नहीं दी। इंसान अपनी जेब में से माली तौर पे कसाब को उजरत दे, लेकिन ये जो गोश्त या खालें या दीगर उसके आजा बतौर उजरत कसाब को देना शरी तौर पर मना किया गया है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान और सुन्नत की तालीमात पर अमल प्यारा होने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुर्बानी के हवाले से, क्योंकि अभी ईद से पहले शायद जुम्मे के अलावा कोई और नशिस्त नहीं है, तो दो तीन पहलू हैं जो अभी समाअत फरमा लें, उसके बाद दुआ का भी कहा गया है, दुआ भी करते हैं। एक सवाल कभी कभी सामने आता है खसी जानवर के हवाले से, तो याद रखें कि जानवर का खसी होना ये उसके अंदर ऐब नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दो मेंढों का जिक्र आता है कि आपने किए, वो दोनों खसी जानवर थे। हदीस के अल्फाज हैं मौजू आइन, दोनों खसी जानवर थे, तो खसी जानवर बतौर कुर्बानी किया जा सकता है। दूसरा सवाल भैंस की कुर्बानी के हवाले से होता है, अक्सर साथी ये हर साल पूछते हैं, तो कुरान और सुन्नत के अंदर कोई भी वाज़े तौर पे दलील या नस मौजूद नहीं है जिसकी वजह से ये कहा जाए कि भैंस की कुर्बानी करना जायज़ है। लेकिन उलमा की दो आरा हैं, दो ख्यालात हैं। बाज़ उलमा इसको गाय पर कयास करते हैं कि ये गाय की नस्ल है, बाज़ कहते हैं कि ये गाय की नस्ल नहीं है, और दोनों तरफ के उलमा बड़े मोहतरम हैं और बड़े जय्यद उलमाए किराम हैं। तो इसमें जो दरमियानी राह है वो बेहतर यही है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि दामा यरीबुक इला माला यरीबुक, जिस काम में शक पैदा हो जाए उसको छोड़ दिया जाए, और जो शक से पाक मामला है वही करना चाहिए। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह बकिया जानवर वाफर मकदार में होते हैं, तो हमें फिर इस हवाले से परेशान नहीं होना चाहिए। सारा साल कटे का गोश्त खाया जा सकता है, लेकिन इसकी कुर्बानी के हवाले से शकूक व शुबहात हैं, इसलिए बच जाएं, यही बेहतर है। तीसरा सवाल कई साथी पूछते हैं कि कुर्बानी के दिन कितने। कई साथियों का ख्याल होता है कि टोटल दिन तीन है, हालांकि ये बात गलत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कुल्लु अय्याम तशरीकी ज़िबहुन, कि अय्याम तशरीक सारे के सारे ज़िबा के दिन है। यानी पहला दिन 10 ज़िलहिज्जा यौमुन नहर का है, और तीन दिन उसके बाद योम जिनको याम तशरी कहा जाता है। तो इस हदीस की रोशनी में टोटल कुर्बानी के दिन चार बनते हैं, ईद का दिन और तीन दिन उसके बाद, ये चार दिन कुर्बानी के हैं, और ये 24 घंटों में जब चाहे कुर्बानी कर सकते हैं। कई साथी कहते हैं जी रात को नहीं करने, रातों को क्या को बलाएं आ जाती हैं,
तो ये भी खुद साख्ता बात है, 24 घंटों में जब चाहे कुर्बानी कर सकते हैं। चौथा एक सवाल होता है कि मैयत की तरफ से क्या हम कुर्बानी कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, फौशुदगान की तरफ से कुर्बानी कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो प्यारे भाई, अहादीस को अगर हम देखते हैं तो जिंदा लोगों की तरफ से तो कुर्बानी की जा सकती है। मसलन कोई आदमी चाहता है कि मुझे अल्लाह ने माल दिया है, मेरा बाप बूढ़ा है, तो मैं एक बेटा अपने बाप की तरफ से कर दे, दूसरा वालिदा की तरफ से कर दे, तो ये जायज़ है। लेकिन अगर कोई फौत हो गया है तो फौत शुदा के लिए कुर्बानी करना जायज़ नहीं है, ना नबी अलैहिस्सलाम ने की है, ना नबी अलैहिस्सलाम से साबित है, और ना ही सिहाबा ने कुछ इस तरह का काम किया। तो पांचवें नंबर के गोश्त की तकसीम के हवाले से सवाल पूछा जाता है कि इसकी गोश्त की तकसीम का क्या तरीकाकार है। तो इसके बारे में कुरान के अल्फाज हैं, फकुलू मिनहा, इसमें से खाओ भी, वातइमुल बाइस अल फकीर, तंग दस्त और फुकारा गुराबा में तकसीम भी करो। और एक रिवायत कुरान मजीद के अल्फाज हैं कि फकुलू मिनहा वातइमुल कानिया वल मुअतर, खाएं कनात करने वाले जो मांगते नहीं हैं, और जो सवाल करने वाले हैं मांगते हैं उनको भी दिया जाए। तो यही गोश्त की तकसीम है। अगर इंसान ज़खीरा भी करना चाहे लोगों में तकसीम करके, तो वह ज़खीरा भी कर सकता है। ये जो कहा जाता है कि मुहर्रम आने से पहले पहले गोश्त ख़त्म होना चाहिए, तो ये बात भी खुद साख्ता है। लेकिन ये एक अच्छी बात है कि इंसान ये नहीं है कि बस 2-4 किलो तकसीम करे और बाकी अपनी फ्रिजें भर के रख ले, ऐसा नहीं है। ज़्यादा तकसीम करना चाहिए गुराबा के अंदर, क्योंकि ये एक अल्लाह के लिए कुर्बानी की है। और वो तकसीम करने के बाद अपने लिए भी अगर इंसान रख लेता है